नमस्कार, वेलकम टू जी अफेयर। जैसा कि आप जानते होंगे कि पाकिस्तान ने अभी 9 तारीख को क्लेम किया था इंडिया पर, 10 तारीख को क्लेम किया था हालाँकि, कि 9 तारीख की रात को वहाँ पर एक मिसाइल आती है रात को और उनके एक मेनचानू नाम के स्थान है, वहाँ पर जाकर के हिट करती है और ब्रह्मोस मिसाइल थी। दोस्तों, आखिरकार ये चीज़ अब निकल के आई है। इंडियन डिफेंस ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि ये बात सही थी और भारत सरकार के द्वारा ये सॉरी का जो लेटर है वो पाकिस्तान को दिया गया है। दोनों के बीच में डिस्कस हुआ है कि ये बाय मिस्टेक आपके वहाँ पर चली गई थी। आप यहाँ पर देख सकते हो कि पाकिस्तान ने क्लेम किया था कि ये सिरसा से और मेनचानू तक गई थी और ये सही बात थी कि हमारे सिरसा से, जैसे कि भाई आपको पता होगा कि डिफेंस जो अपनी ब्रह्मोस मिसाइल थी उसकी अभी टेस्टिंग चल रही है, सेकंड वर्जन का भी चल रहा है और फर्स्ट वर्जन को भी चला करके देखा जा रहा है। तो अभी सिरसा से आर्मी के द्वारा टेस्ट की जा रही थी, वो बाई मिस्टेक जा करके मेनचानू में और वहाँ पर ब्लास्ट हो जाती है। बाय द वे वहाँ पर कोई भी किसी प्रकार की कैजुअल्टी तो नहीं हुई, लेकिन हाँ, पाकिस्तानी आर्मी को 2-3 दिन बाद जाकर के, 1 दिन बाद जाकर के पता चला कि ये भारत के तरफ से कोई मिसाइल थी और वहाँ पर कुछ अवशेष देखने के बाद, और भारत ने यह बिल्कुल क्लियर कर दिया कि एक्सीडेंटली हुआ था, यह कोई मतलब सोची समझी चाल नहीं थी, गलती से हुआ था। लेकिन दोस्तों, आपको पता होगा कि ये मिसाइलें ऐसे मतलब बहुत मिसफायर होती हैं भाई, हर जगह मिसफायर हुई है। अभी थोड़े दिन पहले बांग्लादेश पर भी, बांग्लादेश का एक वेसल्स खड़ा था यूक्रेन के पास, रशिया की एक मिसाइल आई और उसको हिट करके चली जाती है, वह भी वहीं की थी। वो भी एक मिसफायर हुई थी और पाकिस्तान ने बिल्कुल क्लेम किया था, बिल्कुल सही था। और भारत ने बिल्कुल डॉक्यूमेंट्स भी जारी की है और पूरा जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो भी अचंभे में है कि दो न्यूक्लियर पावर्स कंट्रीज़ के बीच में ऐसी मतलब म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग कहाँ से आ गई, जो थोड़े दिन पहले तो इतने कट्टर दुश्मन थे। दोस्तों, थोड़े दिन पहले यह सब हुआ था कि ताइवान की एक मिसाइल, वो चाइना के कुछ वैसे जा रहे थे मछुआरे, उनके ऊपर हिट कर जाती है, मिसफायर हो जाती है और इस पर चाइना भी एग्रेसिव हो जाता है। लेकिन दोनों के बीच में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है और डिस्कशन होता है और फिर ये ताइवान होता है उसको फंड भी दे देता है जितना भी मतलब नुकसान हुआ था चीन को। और इसी प्रकार से मिसफायर हुई थी यूएस की, हुई थी जो 2020 में हुई थी, और रसिया की भी हुई है। अभी ये रसिया की तो 3 मार्च को हुई है जो बांग्लादेश पर हुई है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि जर्मनी की भी हुई थी 2018 में। बहुत सारी मिसाइलें जब टेस्ट होती हैं तो बहुत बार मिसफायर होती हैं, लेकिन हाँ, उस पर क्या है कि वो कुछ वो चीज़ें नहीं होती, जैसे विस्फोटक इतना खतरनाक नहीं डाला जाता जब उनकी प्रैक्टिस की जाती है ना, मैं कितनी दूर तक जाती है कितनी दूर तक नहीं जाती। हालांकि हमारे जो ब्रह्मोस मिसाइल थी, जो उन्होंने बताया कि ब्रह्मोस मिसाइल थी, ब्रह्मोस ही मिसाइल थी, ठीक है। पाकिस्तान ने क्लेम किया था कि ब्रह्मोस मिसाइल थी उनके, बाय द वे उन्होंने डॉक्यूमेंट्री भी शो की थी कि भाई ब्रह्मोस मिसाइल है। हाँ, बिल्कुल ब्रह्मोस मिसाइल थी और जो भी उन्होंने समझाया वो बिल्कुल सही था। और अब जा कर के मतलब हमारे हमारे एक तरफ से बिल्कुल साफ क्लियर कर दिया गया है कि ये वही थी। और 3 मार्च को बांग्लादेश वाले देख सकते हो कि बांग्लादेश के वेसल पर, जर्मनी के वेसल्स पर भी बहुत सारे हुए हैं। लेकिन दोस्तों, इस बात से ये तो पता चलता है कि अपने ब्रह्मोस है उसकी मतलब कुछ ही सेकंडों में वो इतना मतलब 140 किलोमीटर 120 किलोमीटर का पार कर जाती है। लगभग 6 मिनट बताया था कि 6 मिनट में उसने 140 किलोमीटर पार कर दिया है। तो सिरसा से, और जो मेनचानू बताया वो लगभग 124 किलोमीटर के आसपास पड़ता है, जो छः मिनट में पार कर दिया गया था। और इसके साथ दोस्तों हम बताएं तो ब्रह्मोस का जो अभी टेस्टिंग चल रही थी, अभी नेवी के द्वारा भी टेस्टिंग की गई थी, तो नेवी की तो अभी हो चुकी है 350 किलोमीटर तक। ब्रह्मोस की पहले मतलब मैक्सिमम कितनी दूर तक जा सकती थी, 290 किलोमीटर तक, लेकिन अब यह जा सकती है लगभग 350 किलोमीटर तक। और ये शायद 5 तारीख को या 4-5 तारीख को नेवी के द्वारा प्रैक्टिस की गई थी, नेवी के द्वारा इसको प्रैक्टिस की गई थी, और अभी आर्मी के द्वारा और प्रैक्टिस की जा रही है कि भाई 350 किलोमीटर के लिए रेंज। लेकिन ये थोड़ी मिसफायर हो जाती है और पाकिस्तान में जाकर के गिर जाती है। हाँ, लेकिन इतना पता चलता है कि भाई पाकिस्तान भी इस चीज़ से सहमा हुआ है कि भारत के पास इतना खतरनाक सुपरसोन मतलब इतनी खतरनाक मिसाइल्स है कि हमें पता भी नहीं चलता, हम ट्रैक भी नहीं कर पाते, 1 दिन बाद पता चलता है कि कोई मिसाइल थी। इसी के साथ दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए। और